क्या आप जानते हैं, बाज की आंखों की रोशनी बहुत अच्छी होती है। वे इंसानों से 8 गुना बेहतर देख सकते हैं। साथ ही साथ बाज 100 फीट की दूरी से अपने शिकार का पता लगा सकते हैं और एक फीमेल बाज आमतौर पर नर से बड़ी होती है। इसके अलावा दुनिया भर में बाजों की 200 से अधिक प्रजातियां हैं और उनका जीवन काल 10 से 20 साल के बीच होता है और बाज हवा में 240 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से डाइव कर सकते हैं। इस वीडियो से अगर आपको नई जानकारी मिली तो चैनल को सब्सक्राइब करें।